नमस्ते बाबा जी। नमस्ते जी। हाँ जी, मैं असम से बोल रहा हूँ। जी बोलिए। मुझे पहले से जो कफ की प्रॉब्लम थी। हम्म। तो अभी कुछ पहले से मैं नियमित रूप से प्राणायाम कर रहा हूँ। हम्म। और अभी कफ का कुछ प्रॉब्लम मेरा कम हुआ है, लेकिन उस कफ की वजह से मैं पहले से जो चूर्ण वगैरह लेता था, बहुत दिनों से मैं चूर्ण लेता था। तो चूर्ण खाने से, लगातार खाने की वजह से मेरा थोड़ा आंतें कमजोर हो गई हैं। चलो, उसके लिए पेट साफ करने का चूर्ण खाते होंगे ना? हाँ हाँ, बहुत मैंने पहले से बार खाता बार बाबा। कहा है, फिर से एक बार लास्ट में एक बार आह्वान कर रहा हूं। पेट साफ करने वाले चूर्ण जो बार बार खाते हैं उनमें 99% चूर्णों के अंदर सनाए पत्ती होती है और उससे आंतें कमजोर हो जाते हैं, फिर कोलाइटिस और फिर लीवर, आंतें, स्टमक ये रेस्पॉन्ड ही नहीं करते, बहुत बुरी हालत हो जाती है। तो पेट साफ करने वाले चूर्ण लगातार ना खाएं, एक तो ये। फिर कहेंगे कि जी पेट कब्जादी रहता है, इंडाइजेशन रहता है, तो क्या करें? सुबह उठ करके आंवला एलोवेरा पिए, खाने के बाद कुमार्यासव या पुनर्नवारिष्ट या लोहासव आदि लें, कपालभाति प्राणायाम करें, इससे अच्छा होता है पेट। जहां तक सर्दी जुकाम का प्रश्न है, इम्यूनिटी कमजोर है, तो गिलोय घनवटी बेस्ट है, इससे बेहतर कुछ भी नहीं हो सकता। और मैं आज कह रहा हूं, जैसे जो बातें मैंने 25 साल पहले कही थी, आज सारी दुनिया उन बातों को मान रही है और योग को पूरी दुनिया ने स्वीकार किया। क्यों? उससे फायदा होता है। जी बाबा ऐसे जी। ही गिलोय को अमृता कहा है, माने करीब 4 लाख से ज्यादा जड़ी बूटियां, पेड़ पौधे, वनस्पतियां, उसके ऊपर पूज्य आचार्य भाषण जी ने बहुत बड़ा पुरुषार्थ करके विश्व भेषज संहिता, वर्ल्ड हर्ब इंसाइक्लोपीडिया तक लिख डाला है। उन जी बाबा सारी जी। औषधियों में गिलोय सबसे अच्छी औषधि है। 2-2 गोली सुबह शाम ले लीजिए, सर्दी जुकाम, कफ, एलर्जी, डेंगू, चिकनगुनिया, स्वाइन फ्लू, प्लेटलेट की कमी, सारी चीजें एक साथ समाधान हो जाता है और कब्ज भी दूर होता है, मोटापा भी और शुगर भी। तो आप गिलोय जी का बाबा जी। सेवन जरूर करें, इससे बहुत लाभ होगा आपको।